हेलो दोस्तों, आज हम आपको सिखाएंगे एक एक्यूप्रेशर पॉइंट जिससे हम हमारे होने वाली सांस की दिक्कत को दूर कर सकते हैं। इस एक्यूप्रेशर पॉइंट में हमारी बहुत सी तकलीफ़ें दूर हो जाएंगी। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से एक्यूप्रेशर पॉइंट दिखाएंगे। ये C7 के पास होता है। इस C7 के पास होता है। इसकी पूरी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर विज़िट करें और इसकी पूरी वीडियो वहीं पर देखें। धन्यवाद।